इस वीडियो में आप अल्लाह की कुदरत का नज़ारा देख सकते हैं कि अल्लाह के मर्ज़ी के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बुलडोज़र के ज़रिए बार बार इस पेड़ को गिराने की, इसको उखाड़ने की कोशिश की जा रही है, मगर ये पेड़ नहीं गिरता क्योंकि अल्लाह की मर्ज़ी नहीं है। जब तक अल्लाह की मर्ज़ी ना हो आपका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तो आप लोगों की साजिशों से घबराना नहीं, अल्लाह आपको कभी गिरने नहीं देगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।